मैं नमक हूँ, मुझे ज्यादा लो तो ब्लड प्रेशर बढ़ाऊं, सूजन और जलन फैलाऊं। मैं लहसुन हूँ, रक्त को साफ करूं, इम्यूनिटी बढ़ाऊं, ताकत और ऊर्जा लौटाऊं। मैं चाय हूँ, मुझे ज्यादा पियोगे पेट में जलन और गैस बढ़ाऊंगी। मैं अदरक हूँ, पेट की जलन और सूजन कम करूं, रक्त को साफ करूं, ताकत और ऊर्जा लौटाऊं। मैं आंवला हूँ, मुझे सही तरीके से अपनाओ तो शरीर को प्राकृतिक ताकत और अंदर से संतुलन दे सकता हूँ।